सभी भाइयों को मंजीत यादव की तरफ से नमस्कार। आज हम आपके समक्ष काफ़ी एक कहेंगे कि लिटिल डेयरी फार्म, छोटा सा फार्म है लेकिन जो डिजाइनिंग है शेड की वो काफ़ी ज़बरदस्त है। वीडियो को आगे चलाएं और डिटेल से बताएं। उससे पहले मैं कहूँगा जो भी भाई पहली बार हमारी इस वीडियो को देख पा रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही में बेल आइकन प्रेस करें ताकि जो भी न्यू वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो आज जो हम शेड दिखा रहे हैं यह है स्वैग भाई हैं जो कि फग्गू सिरसा ज़िले के रहने वाले हैं। इन्होंने अभी अभी डेयरी फार्म स्टार्ट किया है और काफ़ी फ़ोन आते हैं कि हम कहाँ से पशु परचेज करें और हमें डेयरी फार्मिंग में आना है तो हम किस तरीके से शुरुआत करें। तो उन भाइयों के लिए वीडियो काफ़ी खास होने वाली है। दूसरा, मैं पहले शुरुआत में ही बता देता हूँ, कोरोना वायरस के चलते हमारा एक प्रयास है कि हम हर रोज़ एक वीडियो किसान भाइयों को प्रोवाइड करवाएं ताकि आज एक किस्म से जो लॉकडाउन है उससे लॉक हो गए हैं घरों में लोग और वहाँ पे टाइम पास के लिए एक अच्छी वीडियो देने का प्रयास है। हम घर से बाहर नहीं जा रहे, हम घर ही से वीडियो प्रोवाइड करवा रहे हैं क्योंकि कुछ वीडियो स्टॉक में पहले रखी थी। काफ़ी भाई फ़ोन करते हैं आप बाहर घूमते हो या नहीं, नहीं हम घर पे ही रहते हैं और यहीं से प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो अभी जो कैमरे के सामने आप शेड का डिज़ाइन देख पा रहे हो, मैं कहूँगा कि जो सरकंडे की बाई ने अभी जो इसकी शेड की छत लगाई है और साथ ही में इसका जो डिज़ाइन है वो काफ़ी अच्छा है और वो आपको डिज़ाइन का जो एक पशुओं के लिए रात भरा हम कहेंगे कि सिस्टम आपको दिख रहा होगा। भाई ने 7 से 8 पशुओं का शेड बनाया है और पशु काफ़ी मैं कहूँगा कंफर्टेबल फील कर रहे हैं इसके अंदर बैठ के, क्योंकि काफ़ी भाई हैं जो शुरुआती दौर में सारी पेमेंट इन्वेस्ट कर देते हैं शेड के अंदर, उसके बाद में फिर पेमेंट की तंगी आती है। जबकि ज़्यादा पशुओं पे इन्वेस्ट करें, शेड के अंदर ज़्यादा न करें। भाई ने कहा कि 10 से 20 हज़ार की लागत में मात्र ये पूरा शेड तैयार हो गया। और अगर हम अच्छे पशु खरीदेंगे, काफ़ी भाई हैं लोगों की डिमांड बढ़ गई, पशुओं का दूध तो बढ़ा लेकिन लोगों की डिमांड ज़्यादा बढ़ गई। पहले फ़ोन आते थे कि 15, 16, 17 किलो दूध की भैंस, उसके बाद 20 की डिमांड आई, अब तो लोग 30 किलो वाले की डिमांड करने लग गए। जबकि एक अच्छी जो डेयरी फार्म चलाना चाहता है वो 15 से 20 किलो दूध तक की भैंस अगर खरीदता है, क्योंकि जो 25, 30 या मैं कहूँगा 28 किलो दूध देने वाली है वो भैंस ज़्यादा से ज़्यादा 1.5 से 2 महीने दूध देती है। उसके बाद वो वही वहाँ 15 से 20 के बीच में स्थिर रुक जाती है। जबकि हम जो पेमेंट इन्वेस्ट कर देते हैं वो ज़्यादा लगा देते हैं उन पे, वो 2 भैंसों की रकम हम 1 भैंस पे लगाते हैं, उससे काफ़ी लॉस का सिस्टम है। तो देखिए शेड की जो डिजाइनिंग है, हर पशु किसी तरह की, आगे गर्मी का सीजन आने वाला है, हुमस वगैरह का कोई सिस्टम नहीं। दूसरा, सरकंडे की जो छत होती है इसके नीचे पशु का जो शरीर है वो रेडनेस पे नहीं आता। जबकि मैं एक छोटा सा उदाहरण दूंगा, जो इंडिया ही नहीं बल्कि विदेशों तक नाम कमाने वाली भैंस है सरस्वती, सुखबीर भाई के पास। उन्होंने भी जो अपना शेड का डिज़ाइन है वो सरकंडे का बनाया हुआ है, क्योंकि इसके अंदर जो हम आज जो पत्थर की जो हम कहेंगे कि टीन लगाते हैं उसके अंदर रेडनेस आती है, पशु दूध कम देता है, वो सिर्फ दिखने में सुंदर होता है। साथ ही में सरकंडे के इसके कारण गर्मी में ठंडा रहेगा, सर्दी में गर्म रहेगा। बीच में ऊपर से भाई ने पाइपिंग के द्वारा इसको पूरी तरह से सेट करवा रखा है। जो सामने से खुराली पे आप देख पा रहे हैं जो इन्होंने रोशनदान रखे हैं, उनसे हवा आती जाती रहे ताकि पशु को गर्मी महसूस न हो। और साथ ही में पीछे काफ भी बांध सकते हैं और पशु काफ़ी कंफर्टेबल फील कर रहे हैं। मैं भाई का नंबर भी दूंगा, जो भाई अधिक जानकारी लेना चाहता है वो भाई से संपर्क कर सकता है, क्योंकि हमारा एक प्रयास है कि पशुपालक भाइयों को कुछ टाइम के लिए हमारी वीडियोज़ के जरिए घर में रहें और एक संदेश देते हैं और प्रयास रहता है। साथ ही में तूड़ी का स्टॉकेज भी भाई ने साथ ही किया है और अपना जो एक डिज़ाइनिंग है वो काफ़ी पसंद आई हमें। इतनी कम लागत में अगर इसी के ऊपर वो 2-3 लाख रुपए लगा देते, उसकी बजाय वो पेमेंट वो पशुओं में लगाएंगे तो बहुत जल्द आमदनी दिखने लग जाएगी। काफ़ी भाई जो शुरुआत में साइड में पैसा लगा देते हैं, फिर पशु खरीदने के लिए पेमेंट की बहुत तंगी आती है। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको ये शेड कैसा लगा और हमारा इस प्रयास में आप हमारा साथ दे रहे हैं, उसके लिए सभी भाइयों का धन्यवाद। लास्ट में सभी पशुपालक भाइयों को मंजीत यादव की तरफ से नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम, राम राम।